तो है गाइस, आज की इस वीडियो में हम बात करने वाले हैं कि आप अपने ईयरफोन के साउंड को कैसे बढ़ा सकते हो। आप यहाँ पे देखिए कि मेरा ईयरफोन यहाँ पे पड़ा हुआ है और इस ईयरफोन की प्रॉब्लम यह है कि यहाँ पे इसमें ज़्यादा आवाज़ आती है और एक वाले में यहाँ पे कम आवाज़ आती है। तो मैं इसी को फिक्स करने के बारे में सिखाने वाला हूँ। तो आपको यहाँ पे करना क्या है वो इस वीडियो को पूरा आप देखिए तभी आपको पता चलेगा। तो चलिए इस वीडियो को स्टार्ट करते हैं। अगर स्टार्ट करने से पहले आपने हमारे इस वीडियो को लाइक नहीं किया, लाइक कर दीजिए और चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया, सब्सक्राइब करके बेल आइकन को ऑल पे जरूर प्रेस कर लीजिए ताकि आपको ऐसे ही मज़ेदार कंटेंट मिलते रहें। तो इस ईयरफोन के दोनों साइड के आवाज़ को फिक्स करने के लिए तैयार हो जाओ। तो हम आ जाते हैं अपने मोबाइल के सेटिंग में। तो यहाँ पे हमने अपने मोबाइल को ओपन कर लिया है। अब यहाँ से हम अपने सेटिंग में पहले तो आ जाते हैं। आपको भी अपने सेटिंग में आ जाना है अगर आपको इसे फिक्स करना है तो, क्योंकि यहाँ पे ईयरफोन में कोई प्रॉब्लम नहीं होती है, क्योंकि ईयरफोन में ऐसी सेटिंग ही दी हुई होती है जिससे आपको कम सुनाई दे एक में और एक में ज़्यादा सुनाई दे। क्योंकि आजकल बहुत सारे एक्सीडेंट हो रहे हैं। ज़्यादातर लोग जो होते हैं वो कान में ईयरफोन लगा लेते हैं, गाना वगैरह सुनते हैं और रोड पे गाड़ियाँ चलाते हैं, जिसके कारण एक में कम दिया गया है, एक में ज़्यादा दिया गया है, ताकि एक में आपको आसानी से सारी आवाज़ें सुनाए और एक में आपको थोड़ा कम वॉल्यूम मिलता है, इसीलिए आपको बाहर की भी साउंड सुनाई देती है। तो आपको इसे फिक्स करने के लिए करना क्या है कि आपको अपने मोबाइल की सेटिंग को ऑन कर लेना है। अगर आपका या तो फिर MI का मोबाइल है या तो फिर आपका यहाँ पे रेडमी का मोबाइल है तो आपको ऐसे सेटिंग देखने को मिल रही होगी, और आपका अदर डिवाइस है तो मैं आपको यहाँ पे उसका भी ऑप्शन बता देता हूँ। तो आपको करना क्या है कि आपको यहाँ पे सर्च बार ऊपर की साइड देखने को मिल रहा होगा, इस पर आपको सिंपली क्लिक करना है। क्लिक करने के बाद आपको यहाँ पे सर्च करना है ACC एक्सेबिलिटी, ठीक है, ACCESSIBILITY, ठीक है। आपको यहाँ पे एक्सेबिलिटी सर्च करना है, ठीक है। जैसे आप यहाँ पे एक्सेबिलिटी सर्च करते हो तो आप यहाँ पे देख लीजिए कि हमारा एक्सेबिलिटी लिख करके आ चुका है। इस पर आपको सिंपली क्लिक कर देना है। जैसे हम यहाँ पे क्लिक करते हैं, क्लिक करने के साथ ही आप यहाँ पे देख सकते हो कि हमारे सामने कुछ ऐसा इंटरफेस खुल करके आ जाता है। आप यहाँ पे देख लीजिए। तो हमें यहाँ पे क्लिक करना है हियरिंग वाले ऑप्शन पे। एक जनरल है, एक विजन है, एक यहाँ पे हियरिंग है, एक फिजिकल है, ठीक है। तो हमें इसमें कुछ नहीं करना है, हियरिंग पे सिंपली क्लिक करना है। जैसे हम हियरिंग में क्लिक करते हैं तो आप यहाँ पे देख लीजिए कि हमारे यहाँ पे ऑडियो बैलेंस ये वाला देखने को मिल रहा है। तो यहीं से हमें यहाँ पे सारी सेटिंग को करनी है। अगर हम इसे इस साइड रख देते हैं तो हमारा एक जो राइट साइड का होगा उसमें सारी आवाज़ें सुनाई को नहीं देगी, सर की सारी आवाज़ें लेफ्ट साइड में सुनाई की देगी, ठीक है। और अगर आप इसे पूरा इस साइड रख देते हो तो आपको राइट साइड में सारी आवाज़ें सुनाई देगी, ना कि लेफ्ट साइड में कुछ भी नहीं सुनाई देगी। और अगर आप यहाँ पे बीच में रख देते हो इस प्रकार से तो आप यहाँ पे दोनों में बराबर साउंड को सुन सकते हो, ठीक है। तो इस सेटिंग को करने के बाद मैं आपको गारंटी देता हूँ कि आपका भी यहाँ पे ये प्रॉब्लम फिक्स हो जाएगा और आपको भी दिक्कत नहीं होगी। तो उम्मीद करता हूँ कि आपको इस वीडियो से कुछ जानकारियाँ मिली होगी, कुछ सहायता मिली होगी। तो वीडियो को लाइक करके चैनल को सब्सक्राइब कर दीजिए ताकि हम ऐसे ही मोटिवेशन मिलते रहें और हम ऐसे ही वीडियोज़ बनाते रहें आपके लिए। मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में, तब तक के लिए बाय बाय, जय हिंद, वंदे मातरम।